भाई देख लो सारे बंदे इकट्ठे हो चुके हैं। क्या नंबर दे रहे हैं? 10 में से 10 दे रहे हैं, कितने दे रहे हैं? तो भाई आपको बाइक कैसी लगी? एक नंबर जिसे कहते हैं, एक नंबर बाइक बढ़िया है। इधर तो भाई भाई बाइक कैसी लगी? बाइक बढ़िया लगी। यार ये बाइक घर पे बनाई है पूरी। अब बाइक पूरी रेडी हो चुकी है, बस इसमें लोग लगाना रह रहा है। फोन लगाने के लिए फोन स्टैंड भी लगा दिया है, सारी चीजें लगा दी हैं। अब गाड़ी घर लेके चलते हैं, फिर चला के देखेंगे। तो गाइस हम घर जा रहे हैं, गाड़ी लेके। ये तो भाई जो बाइक पे आ चुकी है। गैस बाल्टी भर के पानी डाल दे, बाल्टी भर के पानी। बाइक तो आ गई अपनी पूरी। चलो भाई, ये वाली बाइक आगे करो।